जिनको भी हमेशा सर्दी खांसी दमा अस्थमा होता है, थोड़ा सा भी वातावरण बदल गया तो तकलीफ़ होती है, उनके लिए आज उपाय बताने जा रहा हूँ। और थोड़ा सा भी वातावरण बदल गया तो ठंडी लगती है, तो उसके लिए हमें सूर्य भेदी प्राणायाम करना है। सूर्य भेदी प्राणायाम क्या होता है, तो राइट नथुने से हवा अंदर खींचना और लेफ्ट से उसको छोड़ना, ऐसे फिर लेफ्ट से अंदर खींचना और राइट से छोड़ना। ऐसे आपके अनुसार 25 बार 50 बार 100 ऐसे उसका आवर्तन आप कर सकते हैं। जैसे जैसे ये मेरी राइट नथुना है, तो इससे मैं श्वास लूँगा अंदर और लेफ्ट से छोड़ना। फिर लेफ्ट से लेना और थोड़ा नाभि में उसको रोक कर फिर राइट से छोड़ना। ऐसा करने से आपके शरीर में जो जल तत्व बढ़ा हुआ है वो कम हो जाएगा और आपकी सर्दी खांसी जुकाम अस्थमा की शिकायत आपकी कम हो जाए। और उसके साथ दूसरा ये मुद्रा भी लगाना। ये ऐसे दोनों हाथों से ये मुद्रा कम से कम 15-20 मिनट करना, उससे भी आपको ये बहुत लाभ देगा। और ये सब आप उपाय करिए और सबको ये उपाय बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।